42FJ जिसके अंदर मॉडिफिकेशन आप लुक चेकआउट कर सकते हो। फुल सिस्टम आपको एग्जॉस्ट का मिलने वाला है विद बैंड पाइप वैनम वाला। एक बार आपको चला के दिखाता हूँ। तो ये पहले हम करते हैं चाबी ऑन हो चुकी है। अब करते हैं इसको स्टार्ट। ये सिस्टम आपको ऑन ऑर्डर पे मिल जाएगा। विजिट करके इंस्टॉल करा सकते हो या फिर हमारी वेबसाइट से बाय कर सकते हो या फिर हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके बाय कर सकते हो। थैंक यू सो मच।